तरह पलक कभी नहीं झपकते। पलक झपकते पासा पलट जाता है, पलक झपकते बाजी बिगड़ जाती है, पलक झपकते किस्मत बदल जाती है, पलक झपकते प्रलय आ जाती है। जब पलक झपकती है तो उस पल के लिए आदमी सो जाता है, और सोना मौत के बराबर होता है। आदमी को कभी सोना नहीं चाहिए, समझे? महान है।